हेलो फ्रेंड्स, जय श्री श्याम। मैं भिंडी बोल रही हूँ। आप लोग कैसे हो? मस्त होगे एंड स्वस्थ होगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होगे। और मैं आज बनने वाली हूँ सब्जी। किस किस को पसंद है भिंडी? आ जाओ खाने मेरे घर। ये है हम भिंडी। हेलो गाइस, ये देखिए अंगूर है और ये है चीकू। आप लोग को खाना है तो खा लो। चीकू और अंगूर ये मेरे पापा लेके आए हैं। डूबे तो ना